to my channel again. I am Ruma Sharma, your favorite. जो होने वाली है, नहीं हुई है तो हो जाऊंगी. एंड डू लाइक शेयर सब्सक्राइब माई चैनल, क्योंकि आज मैं आपको बताने वाली हूँ बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ें मेकअप के बारे में भी. क्योंकि आज है डे टू, हमने किया था, आपने देखा कि थोड़ा सा डिफरेंट लुक किया था हमने, और आज हम करने वाले हैं साउथ इंडियन लुक. ऑब्वियसली नॉट अ ब्राइट दिस टाइम, बट सिंपल साउथ इंडियन लुक. एंड कल हमने बहुत ग्लॉसी मेकअप किया था, मुझे बहुत लोगों ने ऐसे कमेंट्स पे इंस्टाग्राम की स्टोरीज पे इसमें डाला था. तो आज हम ग्लॉसी मेकअप लुक करेंगे. एंड दिस इज द कलर ऑफ माई साड़ी. आई लव सच ब्राइट कलर. एंड हेयर शी इज, नाउ शी इज बैक. एंड टूडे वी गोना एक्सप्लेन हाउ वी कैन डू द ग्लॉसी मेकअप, सिंपल ग्लॉसी मेकअप. वी विल बी टेलिंग यू अबाउट इट. So we'll show you small steps ki how you can do that. Let's go. Yeah. Let's get ready. So we have a new friend today, and her name is. Yeah, she said. Rinku. Like, tell your name. Yeah, hi, myself Rinku. She is Rinku, and she is her friend. Yeah. Flatmate, and she's from Nagpur itself, and she knows Hindi. Yeah, I know Hindi, Marathi, Tamil, English. So you can talk in Hindi, English, Tamil, Tamil nahi, Hindi, theek hai, Hindi, English. Yeah. Yeah, mera roommate bol rahe the ki bahut Ruma bahut naughty hai. Maine aisa kuch nahi kiya. Makeup karne ke baad she's again coming to that language, Hindi, but these people can't understand. So, yeah, she's very naughty, very young, hot, sexy. And but here people are like, यहाँ के लोगों को पता नहीं है अपने यहाँ पर क्या चलता है. तो करेक्ट करेक्ट करेक्ट. नहीं बट नॉटी मतलब मैंने ऐसा क्या किया, व्हाट नॉटी, व्हाट क्यूट क्यूट थिंग्स किए ना. सो बता रही थी. सो इट्स लाइक इट्स ऑलवेज फन शूटिंग विद मी, आई नो दैट. That's why she called me today to meet you. I was because so excited. I always believe that, you know, like I always believe whenever you work with your team, it should not feel like it is, you know, you're working with team or with someone new. Yeah. She met it's me for like the first time. Friends, yeah. Family. Yeah. It becomes so good now when you work like this, and it is fun. Like this is our third shoot today, and I think it is always like how we always think ki we are not shooting, we are chilling and having fun, right? Remember yesterday also. It started raining, and we finished the shoot in 1 hour, and it was fun, you know. We were shooting fun and all, we were like chilling and going out in the party or something. So guys, hum aapko dikhane wale hain aaj glossy makeup kaise karna hai, and she gonna help me out to show you ki how to do a glossy makeup quickly, right? Are you excited? Let's do it. You can talk in Hindi or English, whatever you like. Or Tamil language. No. So we are applying primer first, because primer is very very important. Matlab pehle maine moisturizer wagera laga liya, serum laga liya, sunscreen laga liya, because I'm shooting outdoors. Uske baad primer is must बिफोर यू अप्लाई मेकअप, बिकॉज इससे क्या होता है आपके पास लेयर्स हो जाती है सारे मॉइस्चराइज सीरम्स की. एंड इट इज वेरी गुड बिकॉज लॉन्ग स्टे, एंड इट डजेंट हार्म योर स्किन, यू नो. और पहले जब मुझे मेकअप की नॉलेज नहीं थी, तो मैं डायरेक्टली सिर्फ मॉइस्चराइजर लगा के मेकअप कर लेती, तो मुझे बहुत पिम्पल्स इशू हो जाते. यू कैन सी लाइक, यू नो, मेरे को थोड़ा थोड़ा मार्क्स अभी भी है पहले पिम्पल्स के, बट नाउ यू नो आई हैव स्टार्टेड टेकिंग केयर, गुड केयर ऑफ माई स्किन. So it is very important. You should have a good layer of, you know, sunscreen, serum, moisturizer, and then primer before you apply makeup. So she's applying concealer right now. So that mere dark dhabbe na dikhe, dark circles ko chupane ke, it is very important to put concealer. मुंह पे पोतने की बारी आ चुकी है. लॉट ऑफ फाउंडेशन इज नीडेड. नो, फॉर द ग्लॉसी मेकअप यू नीड वन लेयर ऑफ गुड फाउंडेशन. यू कैन सी वी हैव टेकन दिस मिनिमल फाउंडेशन, ताकि हम इसको अच्छे से ब्लेंड करें और ग्लॉसी मेकअप लुक दे. सो नाउ वी आर बेकिंग विद द लूज पाउडर, हुडा ब्यूटी लूज पाउडर, अंडर द आईज एरिया एंड चिन, एंड देन योर फोरहेड टू अवॉइड क्रीजिंग. So you can see a simple eye makeup look is done, no glitter, no too tamjham, kyunki aaj bahut simple look rakhna hai. And now we are doing a very simple, not too loud contouring, very simple decent contouring.
time to apply blush on and highlighter. You can see blush on is yahan blush on nahi lagate. We put blush on like here, right? Not in the front. Apple of the cheek. Apple of the cheek. So most of the time I apply a blush on over here. So now I have learned to blush on over here and the highlighter up. अब थोड़ा सा हाईलाइट होने के बारे हाईलाइटर अप्लाई करने के बाद सो वी आर अप्लाइंग दिस हाईलाइटर. यू कैन सी ऑलरेडी अप्लाइड इट, ब्लश ऑन किया है इस तरफ नीचे उसके ऊपर ये हाईलाइट किया. यू कैन सी हाउ ब्यूटीफुल दिस इज हाईलाइटेड एंड माई नोज इज ऑलरेडी शाइनिंग एंड सी दिस, दिस इज द रिजल्ट. सो यू हैव टू डू द कॉन्टूरिंग, देन ब्लश लाइक दिस अपवर्ड्स एंड देन द हाईलाइटर लाइक दिस. यू हैव टू डू. मैंने भी आज ये सीखा है. मैं यूजली ब्लश ऑन यहाँ यहाँ लगा लेती हूँ. सो नाउ आई हैव लर्न दिस. So this is called as half sari. Half to kahin se nahi hai. It is just that this is half lehenga. So here they say this is half sari, but I'll call this is lehenga, and you put dupatta. So you know, in our country in India, we have different cities and sabke apne apne culture hai. So agar main aise ye pehen ke jaun, to I can easily pull it off as a lehenga. But over in south side, this is called half sari, and when you put the dupatta, it is called as sari. और अगर मैं इसको as a style कर लूँ तो वो पंजाबी लहंगा type हो जाएगा. So you know, one lehenga, one half sari can look you South Indian, can give you Punjabi look, and so many different Gujarati look also depend on dupatta how you take it. So yeah, I am taking this dupatta as a South Indian look for today, and we'll do some gajra as well. Yay! So I'm ready. Half sari look, South Indian sari look. और आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना कैसा लग रहा है. अब हम लेट हो रहे हैं हमेशा की तरह, क्योंकि मेकअप में वीडियो बनाने में ब्लॉग बनाने में बहुत टाइम लग जाता है. आप बाकी सारी चीजों के लिए मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना. ब्लॉग तो आप देख ही रहे हो, अब शूट करने चलते हैं. चलो चलो चलो. फुल नाटू नाटू वाला फील आ रहा है. नाटू नाटू के चक्कर में एक्सीडेंट होने वाला था अभी हमारा. सड़क पे बीच सड़क पे ऐसे खड़े होके फुल नाटू स्टाइल दे रहे हैं अपन. हेलो एलके, हेलो टीम, वेलकम बैक. क्या हाल चाल तुम्हारे? हिंदी नहीं मालूम भैया. चलो जी, अब हमने कर लिया अपना शूट शुरू. यहाँ पे माइक तो मैं लेके नहीं गई थी, तो मुझे वॉइस रिकॉर्डिंग करना पड़ रहा है. थोड़ा शर्माने की कोशिश कर रही हूँ, थोड़ा इतराने की कोशिश कर रही हूँ, और बाद में फिर आती है मुझे इतनी ज़ोर से हंसी जब लोग कहते हैं ओह हो ये हुस्ने की मलिका को यू नो शर्माना भी आता है. वो आलिया भट्ट वाला डायलॉग याद आता, शर्माओ क्या. अब हम पहुँच गए हैं चेन्नई के ऑटो रिक्शा के साथ शूट करने के लिए. आपको तो पता है मैं कितनी अतरंगी हूँ, कहीं पर भी कुछ भी करना शुरू होती है. यहाँ पर ऑटो रिक्शा के साथ मैं नाच रही हूँ और पता भी नहीं गिरने वाली हूँ. ऑटो रिक्शा लिटरली मेरे ऊपर गिरने वाला था. बट आई एम रूमा शर्मा, फ़ोटो के लिए कुछ भी करती हूँ सीरियसली. लेकिन आप ही फोटोज़ देखोगे तो बोलोगे भाई ये क्या लड़की है, धमाल लड़की है. थोड़ी तारीफ अपनी ज़्यादा कर लेती हूँ, पर मैं करती हूँ यार. मतलब जब काम होता है, शूट होता ना, तब मैं कुछ नहीं देखती. मैं गिर जाऊंगी लेकिन शूट नहीं छोड़ूंगी. और शूट हुआ इतना बढ़िया कि क्या ही बताऊं. और उधर हमको करना था नाटू नाटू, सामी सामी, बहुत सारी चीज़ें करनी थी और टाइम कम था. हमने फटाफट शूट किया और हम चल दिए नेक्स्ट लोकेशन. टाइम कम है हमारे पास और हम दूसरा लुक कर रहे हैं. अभी बीच पे जा रहे, यू कैन सी मैं गाड़ी में चेंज कर रही हूँ. बट दिस इज एक्टर लाइफ, यू हैव टू डू एनी वेयर एनी टाइम, यू नो, बिकॉज टाइम बचाना पड़ता ना. मेकअप में इतना टाइम लग जाता है तो फिर क्या करें. अभी फटाफट जाते हैं बीच पे, मस्त बोट वोट के साथ शूट करेंगे. चलो चलो, विद इन 5 मिनट्स वी हैव डन दिस लुक. नर्व्स, यू आर फकिंग अमेजिंग. इन कार वी गॉट रेडी एंड यू नो ये इतना सब कुछ हमने 5 मिनट के अंदर गाड़ी में बैठ के मस्त कर लिया. चलो चलो, वो लाइट जा रहा है अपना. People is watching me, I guess. Let's see the people reaction. A
अब हम पहुंच चुके थे चेन्नई के बहुत फेमस बीच में यहाँ पे शूट करने के लिए, लेकिन हम यहाँ पे नेचुरल साउंड में आप लोगों को सुनाना चाहूँगी। मैं चाहूँगी कि मैं इस पे ज़्यादा डब ना करूँ ताकि आप नेचुरल साउंड को फील करो, बीच की साउंड को फील करो, हवाओं को फील करो। और यहाँ पे हम रेडी भी हो रहे हैं दोबारा से, क्योंकि हवाओं के चक्कर में हमारे बाल बाल इधर से उधर हो चुके हैं। रेडी तो होना ही पड़ेगा, फिर से टचअप की ज़रूरत है, क्योंकि फ़ोटोज़ पर फिर बाल कभी इधर उड़ेंगे कभी उधर उड़ेंगे। जनता हमें देख रही थी भाई पीछे से क्या चल रहा है। ओके, तो मैं वॉल्यूम कर रही हूँ पीछे बंद। अब आप सुनो नेचुरल बीच की आवाज़। नोटिस किया आपने, मेरा बम लिटरली स्क्वीज हो चुका था वहाँ पे बैठने में, क्योंकि वो एकदम यू नो एज पे बैठी हूँ। समहाउ हैव टू मैनेज माय लुक। हमारा फोटोग्राफर पे ऊपर चढ़ के, बोर्ड के ऊपर चढ़ के आई मीट से मेरी फोटोज़ क्लिक करने में लगा हुआ है। कितने टैलेंटेड है मेरी पूरी टीम और मैं भी ऑब्वियसली। ये देखो, ओहो, अब तो मैं उमराव जाओ वाला फील दे रही हूँ एकदम। गजरा को ऐसे प्यार से सुनते हुए फील करते हुए पोज देने की कोशिश, मैंने बोल दिया भाई अब नहीं हो पाएगा, क्योंकि मैं अपने आप को संभालू, बाल संभालू, गजरा संभालू, वहाँ पे जनता मेरे पीछे से फोटो शूट ले रही है जैसे कि पता नहीं मैं कितनी ही बड़ी हीरोइन हूँ चेन्नई की। ओ माई गॉड, हाई अपने आप को काला चिक्का लगा लेती हूँ, नजर ना। ओ भाई साहब, ये तो मैंने अभी नोटिस किया कि मैं तो वहाँ पे खड़े के टाइटेनिक वाला पोज भी देने लग गई थी। वाह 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 वाह, आई एम लाइक टू क्रिएटिव, कभी भी कहीं पे भी कुछ भी कर सकते हैं यार। एक्टर तो होता ही हुआ है, है ना? स्ट्रगल इज रियल, द स्ट्रगल इज रियल। सो अब हमारा शूट हो चुका है खत्म। इट वाज सच अ फन शूट। डिड यू गाइस एंजॉय इट? Did you guys enjoy it? They are so tired after a beach shoot. Very tired, and we are here in the mall to eat something, क्योंकि पेट में ठूसना बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। And हमारे vlog को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, और क्या कुछ बोलो मेरी तारीफ में तो इंस्टाग्राम पे फॉलो भी करना, क्योंकि फोटो और वीडियो रील वगैरह सब आपको इंस्टाग्राम पे देखने को मिलेगा, यूट्यूब पे आपको ब्लॉग देखने को मिलेगा। एंड उसके लिए बाय, नेक्स्ट ब्लॉग में मिलते हैं।